हाय डियर स्टूडेंट्स, माय नेम इज़ अभय काकड़े। इन लास्ट लेक्चर वी हैड लर्न अरुणिमा सिन्हा अ बायोग्राफी एंड टुडे वी आर गोइंग टू लर्न चैप्टर नंबर 8 सेव योर सेल्फ लर्निंग आउटकम्स। After watching this video, students will be able to summarize the comprehension passages. Answer the given questions of the specified passage. Formulate sentences using the given new words. Use correct syntax to construct meaningful sentences for the given situation. Pronounce the words correctly in the given passage. Answer the questions orally on the given unseen passage with correct pronunciation. अब देखते हैं टेक्स्ट। It was October 25, 2010, my wedding anniversary. Every year this day, as a family, we plan for some outing, and that day too. We went out for dinner and celebrated our years of togetherness. The next day, as usual, I came back home around 9 p.m. from work. My daughter Vishnu had reached home early from her work, but my son Anish was yet to reach home. He is on his way home, said Sarla, my wife. About 9:30 p.m., my mobile rang, and it was a call from Anish's number. I thought he was going to say that he would come home late, but when I pick up the call, I heard a different voice at the other end. The troubled and panicky voice said that Anish had met with an accident in nearby area. ये चैप्टर में राइटर अपनी लाइफ में जो इंसिडेंस हुआ उसके बारे में बता रहे हैं। जैसे 25 अक्टूबर 2010 को यानी राइटर की वेडिंग एनिवर्सरी थी। एवरी ईयर हम फैमिली मेम्बर्स के साथ में ये दिन सेलिब्रेट करते हैं। हम डिनर के लिए बाहर जाते हैं, तो एनिवर्सरी के दिन मैं रात 9 बजे काम से आया। मेरी डॉटर विष्णु भी घर में जल्दी पहुँची थी, लेकिन मेरा लड़का अनीश आने का था। ही इज़ ऑन द वे, ऐसा उनकी वाइफ सरला ने बताया था। तो इस तरह से ये स्टोरी में 4 कैरेक्टर है, जैसे श्रीधर आर जो राइटर है, वाइफ सरला, डॉटर विष्णु एंड सन अनीश। रात 9:30 बजे मेरा फ़ोन बजा और वो कॉल अनीश के नंबर से आया था। मुझे लगा कि वो लेट आएगा इसलिए फ़ोन किया होगा। जब श्रीधर आर ने फ़ोन रिसीव किया, तब उनको किसी और की आवाज़ आई और बताया कि उनके लड़के का यानी अनीश का एक्सीडेंट हुआ है। ऑन हियरिंग धिस, सरला एंड विष्णु ब्रोक इन टू टीयर्स एंड स्टार्टेड स्क्रीमिंग। आई ट्राइड टू कंसोल देम बट इन वेन। आई क्विकली स्पेड टू द एक्सीडेंट स्पॉट इन माई कार एंड द साइट that I saw is still vivid in my memories. My 6-footer son was lying unconscious on the road and the bike was on the other side of the road. With the help of onlookers, we shifted Anish to the back seat of the car and I could feel warm blood on my hands. As I was holding his head, we took him to a nearby reasonably good hospital as quickly as we could. जैसे ही अनिश का एक्सीडेंट हुआ, ये सरला और विष्णु ने सुना तो वे दोनों रोने लगी, चिल्लाने लगी। मैंने उन्हें समझाने की कोशिश की, लेकिन वो व्यर्थ थी। मैं जल्दी कार निकालकर जहां एक्सीडेंट हुआ वहां पहुंचा और सेम उसी वक्त मेरे सामने काफ़ी सारे यादें आई। जब मैं वहां पहुंचा तो अनीश 6 फीट हाइट जिसकी थी, वो अनकॉन्शियस रोड पे पड़ा था और दूसरी तरफ उसकी बाइक पड़ी थी। जो लोग रास्ते से जा रहे थे उनकी हेल्प से अनीश को कार में रखा और उसे हॉस्पिटल लेके गए।
It had been just a year since Anish returned from Scotland after completing his studies. I used to always insist him to wear a helmet when he was on a two-wheeler. But he used to argue that he was travelling only a short distance. Accidents can occur even when we travel a short distance, and in the event of an accident, there is a maximum chance of head injury. अभी 1 year ही हुआ था कि अनिश अपनी पढ़ाई स्कॉटलैंड से कंप्लीट करके आया था. मैं हमेशा उसे कहता था कि जब बाइक से जाते हो तो हेलमेट का यूज करना चाहिए, लेकिन वो कहता था कि पास में ही जाना है, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है. लेकिन एक्सीडेंट कभी भी हो सकता है और मैक्सिमम टाइम हेड इंजरी के चांसेस रहते हैं. देयर वॉज अर्जेंसी इन द वॉइस ऑफ द नर्स सेंट बाय द डॉक्टर टू कॉल मी. I felt a surge of anxiety as I entered the doctor's cabin. The doctor revealed that Anish's brain had been severely injured and that in a couple of hours he would collapse. However, I was not in a frame of mind to accept that. I wanted my son back to life. हॉस्पिटल में जब उसकी ट्रीटमेंट चल रही थी तो नर्स ने बताया कि डॉक्टर ने आपको अर्जेंट बुलाया है. जब अनिश के फादर यानी श्रीधर आर डॉक्टर के कैबिन में गए तो वे काफ़ी चिंतित थे. तब डॉक्टर ने बताया कि अनिश के ब्रेन को चोट पहुंची है. तब उनके मन में एक ही ख्याल आ रहा था कि कोई भी हालत में अनिश बचना चाहिए. वी शिफ्टेड अनिश इमीडिएटली टू अ लीडिंग हॉस्पिटल. द न्यूरोसर्जन देयर एग्जामिन हिम एंड डिसाइडेड टू गो फॉर अ सर्जरी. He was going to take a chance and get the surgery done because Anish was just 25. He being young was the only hope for his survival. Alone, I was waiting outside the operation theater at 2:30 a.m. weeping continuously. Anish was our dream. He was a role model to Vishnu. He was a wonderful person to our family and friends. Everyone wanted Anish back. But in what state is he going to after the surgery? Is he going to be alive? He is going to be a normal. Will he ever speak again? Is he going to walk or will he have to use the wheelchair? My thoughts ran wild. The memory of the dreadful night still shudders my whole being even as I write this now. Words fail to express my grief. हमने अनिश को अच्छे हॉस्पिटल में शिफ्ट किया. वहाँ के डॉक्टर जो न्यूरोसर्जन थे उन्होंने सर्जरी का डिसीजन लिया. क्योंकि उसकी एज सिर्फ 25 थी, अनिश यंग था, इसलिए उसके बचने के चांसेस थे. मैं यानी श्रीधर आर रात के 2:30 बजे अकेला खड़ा था ऑपरेशन थिएटर के बाहर. अनिश होनार होशियार था और वो अपनी सिस्टर विष्णु के लिए रोल मॉडल था. वो हमारे फैमिली के लिए और फ्रेंड्स के लिए वंडरफुल पर्सन था. सभी को लग रहा था कि अनिश बचना चाहिए, लेकिन जब उसकी सर्जरी चल रही थी तब पता नहीं चल रहा था कि क्या वो बचेगा, क्या वो नॉर्मल कंडीशन में आएगा, क्या वो फिर से बोल पाएगा, क्या वो चल पाएगा, कि उसे व्हीलचेयर का यूज़ करना पड़ेगा. ऐसे काफ़ी सारे बुरे ख्याल श्रीधर आर के यानी राइटर के मन में आ रहे थे, जो उसके फादर थे, अनिश के फादर थे. आफ्टर द सर्जरी द डॉक्टर सेड दैट इन अ स्केल ऑफ 115 वेयर अ नॉर्मल पर्सन वुड बी रेटेड 15, अनिश कुड बी रेटेड ओनली 3. ही वॉज देन शिफ्टेड टू अ स्पेशल रूम विथ 24-hour स्पेशल नर्सेस टू टेक केयर ऑफ हिम. ट्यूब्स वेयर इंसर्टेड इन टू हिज बॉडी टू एड ब्रीदिंग, फीडिंग एंड यूरिनेशन. The right side of his skull was cut open and kept in his abdomen for future use. The only movements in his body were that of his head, which moved right and left, and his eyeballs. Why has this plight befallen my son? If only my child had listened to me and worn his helmet. Surgery होने के बाद डॉक्टर ने कहा कि अभी भी उसकी कंडीशन क्रिटिकल है. अनिश को स्पेशल रूम में शिफ्ट किया गया और 24 आवर्स उसकी केयर लेने के लिए नर्सेस थी.
ब्रीदिंग, फीडिंग और यूरिनेशन के लिए उसकी बॉडी में ट्यूब्स डाली गई थी। उसके सिर का जो राइट साइड कट करके खुला हुआ था और फ्यूचर यूज़ के लिए उसके पेट में रखा गया था। उसके बॉडी में मूवमेंट सिर्फ सिर की थी, जो राइट एंड लेफ्ट, और उसके आँखों की थी। अगर मेरा अनिश ने सुना होता और हेलमेट पहना होता तो आज उसकी ऐसी हालत नहीं हुई रहती। अनिश वॉज बैक होम आफ्टर मंथ्स ऑफ हॉस्पिटलाइजेशन। स्टेटस ऑफ अनिश स्टेटस को अनकॉन्शियस, हैंड्स एंड लेग्स वेयर इन द स्टेज ऑफ कॉन्ट्रैक्चर, ट्यूब इन द नेक फॉर ब्रीदिंग, अ कैथेटर, अ फ्लेक्सिबल फीडिंग ट्यूब प्लेस्ड थ्रू द एब्डोमिनल वॉल एंड इन टू द स्टमक फॉर अ फीडिंग। A semi-hospital was created in the house, a cot with adjustable backrest, oxygen cylinder, BP apparatus, air bed, nebulizer machine, suction machine to suck the phlegm through his tracheostomy tube. Two nurses, one for the day and one for the night. Twice a day, physiotherapy exercises. We could only look helplessly at our suffering child and wish that nobody should ever go through our terrible situation. We all think that something like this will not happen to us, but it happens when you least expect it to happen. Anish used to say that when he wears the helmet, his head sweats, because of which his hair gets spoiled. At 25, he had so many dreams. He had told me once, all our dreams will be fulfilled once I come back from Glasgow, Appa. He would have been still dreaming, but he was able to neither communicate nor act on his dreams. The whole family was crying every day. Vishnu cried with Sarla. Sarla cried in front of the gods, in our puja room, and in every temple she knew, and I cried within me. अब काफ़ी मंथ्स के बाद हॉस्पिटल से अनिश घर आया था। घर में आने के बाद भी घर में एक छोटा हॉस्पिटल बनाया गया था, जहां सारे मेडिकल इक्विपमेंट्स थे उसके ट्रीटमेंट के लिए, जैसे ब्रीदिंग के लिए ऑक्सीजन सिलेंडर, बीपी एपरेटस, फिजियोथेरेपी एक्सरसाइज एक्सेट्रा। और टू नर्स भी अपॉइंट किए गए थे, एक दिन के लिए और एक रात के लिए, उसकी केयर लेने के लिए। अब ये सारी टेरेबल सिचुएशन देख रहे थे और चाहते थे कि ऐसा किसी के साथ नहीं होना चाहिए। अनिश कहता था कि जब वो हेलमेट पहनता है तो उसके हेयर खराब हो जाते हैं, इसीलिए वो हेलमेट नहीं पहनता है। लेकिन उसके हेलमेट न पहनने की वजह से उसकी लाइफ स्पॉइल हो गई थी। उसकी एज सिर्फ 25 ईयर्स थी और उसके अपने कुछ ड्रीम्स थे, लेकिन वो अभी कुछ भी नहीं कर सकता था। पूरी फैमिली रोज रोती थी। सरला, उसकी मदर, पूजा रूम में गॉड के सामने और एवरी टेम्पल में जाके गॉड से प्रे करती थी कि उसका लड़का अनिश जल्दी ठीक हो जाए। लाइफ वेंट ऑन, 4 ईयर्स इन अ बेड एंड अनिश कंडीशन रिमेन अनचेंज। एवरी डे वी टॉक टू हिम लाउडली, होल्डिंग हिज हैंड टाइट। समटाइम्स ही मूव्ड हिज माउथ एज इफ टू से लव यू इन रिस्पॉन्स टू माई लव यू। वी प्लेड हिज फेवरेट म्यूजिक फॉर हिम। देयर वुड बी नो एक्सप्रेशन ऑन हिज फेस, बट वी कुड अंडरस्टैंड दैट ही कुड स्मेल द अरोमा ऑफ फूड व्हेन सरला कुक्स। एवरी मंथ वी टूक हिम फॉर रिव्यू इन एन एम्बुलेंस। वी ट्राइड ऑल काइंड ऑफ ट्रीटमेंट टेक्निक्स, बट नथिंग एक्चुअली बेटर्ड हिज कंडीशन। 4.5 years passed by. One day Anish had a problem with his urocatheter and we rush him to the hospital. There he developed a breathing difficulty and collapsed. His painful life had come to an end. For us, it was a huge loss. We could only stand by helplessly as our dear son departed us forever. After 4 years, 4 साल होने के बाद भी उसकी कंडीशन सेम थी। हम रोज उसके साथ जोर से बातें करते थे, उसका हाथ पकड़ते थे, उसका फेवरेट म्यूज़िक लगाते थे, उसके पसंद का खाना उसकी मदर बनाती थी ताकि उसकी सुगंध से होश में आ जाए, लेकिन वो हमें कुछ भी रिस्पॉन्स नहीं देता था।
एवरी मंथ हम एम्बुलेंस से हॉस्पिटल ले जाते थे चेकअप के लिए। आफ्टर 4.5 ईयर्स उसे ब्रीदिंग में तकलीफ हो रही थी और उस वक्त अनिश की डेथ हो गई। हमारा अनिश हमें हमेशा के लिए छोड़ के चला गया था। लाइफ इज़ अ प्रीशियस इरिप्लेसेबल गिफ्ट एंड व्हेन एवरीथिंग इन लाइफ गोज स्मूथली इफ ओनली वी कुड अधेयर टू द अवेलेबल सेफ्टी एंड इंटेलिजेंट मेजर्स मोस्ट ऑफ द टाइम वी कैन सेव अवर लाइफ एंड स्पेयर द ग्रिप ऑफ अवर डियर वंस। लाइफ प्रीशियस है, जब सब कुछ सही चल रहा होता है लाइफ में तब हमें सेफ्टी एंड इंटेलिजेंट मेजर्स यानी खुद की केयर लेना चाहिए टू सेव अवर लाइफ और हमारे फैमिली का दुख दूर कर सकते हैं। तो ये थी अनिश के बारे में पेनफुल स्टोरी जो उसके फादर ने बताई है। समरी, थ्रू दिस टॉपिक वी हैव लर्न फॉलो ट्रैफिक रूल्स, यूज हेलमेट व्हाइल राइडिंग अ बाइक, प्रोग्राम आउटकम्स अचीव्ड। आज का टॉपिक पढ़ने के बाद जो ग्रीन कलर में हाईलाइट किए हैं वो PO अचीव होते हैं। असाइनमेंट, आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस इन 4 to 5 sentences। तो आज के असाइनमेंट में जो क्वेश्चन दिए हैं उसके आंसर्स आपको लिखना है और इसके नोट्स ऑलरेडी मैंने गूगल क्लासरूम पे अपलोड कर दिए हैं, तो उसकी हेल्प से आपको आज का असाइनमेंट कंप्लीट करना है। और आपकी एग्ज़ाम MCQ पैटर्न में होने वाली है, तो जो क्वेश्चन दिए हैं वो भी MCQ पैटर्न से रिलेटेड है। MCQ क्वेश्चन बैंक भी हमारे इंग्लिश के गूगल क्लासरूम पे अपलोड कर दी है। इन नेक्स्ट लेक्चर वी विल लर्न चैप्टर नंबर 9, डूअर टू मेंटोर। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। मिलेंगे नए लेक्चर के साथ। टिल देन टेक केयर, कीप लर्निंग एंड हैप्पी लर्निंग।